हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज बुखार, खांसी, जुकाम के लिए चाय बनाना, यूँ समझो काढ़ा बनाना। आज का वीडियो का टॉपिक यही है। तो वीडियो शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट कि वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर देना। थैंक यू। वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले एक पतीले में 1 गिलास पानी लें, उसमें 4 काली मिर्च कूट कर डाल दें। हल्की धीमी आंच पर उबलने दें। 2 इलायची कूट के डाल दें। 1/4 चम्मच दालचीनी का डाल दें और आधा चम्मच सूखी सौंठ का पाउडर डाल दें। 10-12 पत्ते तुलसी के डाल दें। अब धीमी आंच पे इसको पकने दें। धीरे धीरे आंच तेज़ नहीं करना है। इस सब का रस जूस उसके पानी के अंदर आ जाएगा। अब वो पानी ही सबसे बड़ी अमृत की खान है, यानी बुखार, खांसी, बलगम से रिलेटेड कोई भी बीमारी हो उसके लिए यूज़फुल है। बस यही ध्यान रखना है कि ये गर्भवती स्त्रियों को नहीं देना है। गर्म तासीर है। अगर देना भी पड़ जाए, मजबूरी है, तो इसके साथ 3 चम्मच सौंफ की और डाल के उबाल दें। सौंफ इसकी गर्मी को मार देती है। कोशिश ये करें कि गर्भवती स्त्रियों को ना दें। बच्चों को देना है तो काली मिर्च ना डालें। छोटे बच्चों को देना है तो 10-12 साल से बड़े बच्चों को देना है तो डाल सकते हैं, लेकिन मात्रा बड़ों से आधी रहेगी। 18 साल से ऊपर के ये फुल मात्रा है, पूरी मात्रा है। तो वीडियो को कैसा लगा, आपको रिज़ल्ट कैसा मिला, कमेंट बॉक्स में लिखना। और कुछ पूछना हो तो मेरे कमेंट्स बॉक्स में लिख कर पूछ सकते हो। धन्यवाद।